तुझे ना जूते पड़ेंगे मुंह पे तेरे, ठीक है। हेलो भैया कौन बोल रहे हो? आपके कस्टमर केयर से बोल रहा हूँ। हाँ जी बताइए। मैम हम रिलायंस। जियो से तो ऐसा फोन आता नहीं है, ठीक है। ठीक है, तो बकवास करनी बंद करो आप। अभी स्टार्ट हुई है आनी, अभी आते रहेगी रोज। नहीं चाहिए मुझे कोई फ्री इनकमिंग और आउटगोइंग नेट, कुछ भी नहीं, ठीक है। खाली आउट गोइंग मिलेगी, इनकमिंग कुछ नहीं मिलेगा इसमें। जरूरत नहीं है ना भैया, बोल तो दिया जरूरत नहीं है, नहीं चाहिए मुझे। पहले तो आप भैया बोलना बंद करिए। ये भैया क्या होता है? ये हम कंपनी से बोल रहे हैं, आप भैया बोल दे रहे हैं। बकवास करने के लिए फोन किया है क्या? दोबारा फोन मत करना यहाँ पे। हेलो भैया पिटने विटने का मन है क्या? मैम, आपने रिंगटोन तो बड़ी चक्कू लगाइए। तुझे ना जूते पड़ेंगे मुंह पे तेरे, ठीक है। फोन मत करिएगा आपसे बस। मैम, हम फोन करेंगे, रिंगटोन सुनने दीजिएगा आप बस। बटन बटन तीन तीन पाने का तो। हेलो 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 सर, अमन कुमार होंगे? हाँ जी, मैं बोल रहा हूँ। हाँ जी सर, आपने कॉलर ट्यून तो बड़ी सही लगा रखी है। सर सावन आया है, सावन किसके घर आया है? सर आपके घर तो नहीं आया सावन? हाँ सर, कहीं गया फिलहाल तो आ गया। सर सावन हमने अपने घर बुलाया था, सर आपके घर आ गया हो, गलती से भेज देना उसे थोड़ा। हाँ ठीक है सर, भेज देंगे, क्या बात है। ओके सर, और आपसे क्वेश्चन पूछना था सर, हमने 2-3 क्वेश्चन थे हमारे। हाँ जी बोलिए सर। सर आप बता सकते हैं मंदिर में सामने से क्या होता है? गोल गोल बड़ा बड़ा सा होता है कुछ मंदिर में सामने? हाँ सर, घंटा होता है। हाँ सर, क्या होता है सर? घंटा होता है। हाँ घंटा। आपके बस की कुछ नहीं लग रही है, मैं आप घंटे वाले ही लग रहे हैं हम। जी सर। सर आप घंटा ही बजाते रह जाएंगे, मेरा घंटा बता दीजिए। कौन आप? वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और घंटा भी दबाएं।